दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि टेक्नो स्पार्क 8C मोबाइल का लाउड स्पीकर किस तरह तब्दील करेंगे। दोस्तों अगर आपके मोबाइल में आवाज़ स्लो आ रही हो या बिल्कुल नहीं आ रही हो गाने या साउंड वगैरह की, तो इस दौरान आपको इसका लाउड स्पीकर तब्दील करना पड़ेगा। अगर इसमें आवाज़ स्लो हो तो आप इसकी सफाई भी कर सकते हो। इसके नीचे इससे सुराख होते हैं और सुराख साफ़ कर दे ब्रश से या चिमटी से, तो इसका आवाज़ तेज़ हो जाएगा। अगर उससे भी ना हो तो फिर आपको ये लाउड स्पीकर तब्दील करना पड़ेगा। तो दोस्तों इसका बैक कवर खोल ले और इसके नीचे हिस्से के जितने भी पेच है सारे पेच खोल ले। उसके बाद ये कवर हटा दे तो इसी कवर में आपका लाउड स्पीकर होगा। आप देख सकते हो ये इसका लाउड स्पीकर है। तो आपको ये पूरा पैनल तब्दील करना पड़ेगा। ये ड्रम सा होता है, इसमें नया लगा ले और इसमें एंटीना जो तार है वो सही तरह से लेकर जाए। इसमें मखसूस जगह बनी होती है उसी में लेकर जाए और इसमें लगा के इस पर पेच लगा ले। तो दोस्तों आपने वही पेच लगाने जो पेच आपने इससे उतारे थे, दूसरे पेच नहीं लगाओगे, क्योंकि अगर आपने बड़े पेच लगा दिए तो ये नीचे स्क्रीन में चले जाएंगे और आप स्क्रीन को तोड़ देंगे। तो दोस्तों पेच लगाने के बाद इस पर बैक कवर सीधा रख कर इसको थोड़ा सा ज़ोर दे दे तो ये ख़ुद ब खुद फिट हो जाएगा। ज़्यादा ज़ोर देने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि इससे आपका स्क्रीन भी टूट सकता है। अगर आप साइडों से ज़ोर दे दें तो ये आसानी से फिट हो जाएगा। इसकी क्लिप में फ्लेक्सिबिलिटी होती है, ये आसानी से फिट हो जाता है। और इसमें सिम ट्रे डाल दे। तो दोस्तों वीडियो देखने का बहुत बहुत शुक्रिया।